पुम्हाराज़ केन ने आएड़ा है आएड़ा है आशी एड़ा केन ने आएड़ा पाथ आएड़ा है आप करे जिन छोडी छोडी दर्थ रखी उस करते पुर्ख ने आप स्रिष्टी बनाय के रखी है जोकिश करना सो कर रहा जो को जोने करना है वो करी जा रहे है उन्हा अपना रंतर कर रहे है जोकिश करना सो कर रहा है करे कराए सब की जाने एक कर दा है दुझ्या तो कराई भी जान दा है उन्हें दो शब्द ने करे कराए करदा भी है ते करवंदा भी खथ इन्ओं शब्द वरते हो सुनों ओ प्रेर न दे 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 लिए काट की पुत्री कहा करा है बपरी खिलाम नघार ओ जानने जोछे काट पुतलिया नाच़ दिया इस तरह करे कराए सब किश जानें वो सारे आँ बारे जानता है उन्हों सब दा पता है भी कर्म करतूत है बंदा पुले खेची है महाराज कहने देया हार एक दे अंदर मुं समीद है ते गुरू गोविन सिंग ने द्यालूए ने यह भी पता है अब यह बंदा बड़ा नकम्म है ते बड़ा पाप कर दा है कि इन्दा है चलो कोई ने अगनोर करके रोटी देओ दोखन देखत है पर देत नहार है महाराज कहने करे कराए सब किश जाने सब कोई जान दा है नानक शायर एव कहया ने यह थे मैं संकोचन लगा लबज आपां सायरी पड़े आखे उन जो वेको एदेच गुरु सहव दी बानी कोई को भी तबदीली कोई सी उत्ते दे ला दी ये वैगरु किरपा करे करी हो आसे सिखा जे बड़ी बड़ी प्रावलम खड़ी हो इसे बड़ी प्राणी तो उनों पता होना है शहद जे रे साहित पाड़ देया चलो अपां गालक नाहीं करिये शुरू मारदा सुरूप खंड़त करना को पैसा भी बाणियां विच्चों काड़ दे बड़ी प्राणी गाले ओ बीज बीज़ जे भी पुल पुली जान देया के अगे उन एथे शबद साहिर है पर जे मैं एनू साहिर दे रूप च अर्थ करांगा मेरे अर्थ नहीं हो सकनगी साहिर सच से चे पैर च बिंदी तो बिना अर्थ करांगा ते दा अर्थ समुंदर होवेगा विच उपाए साहिरां साहिरां दर्थ समुंदर एथे अर्थ कर लग गया मेनू शीन लाना पैगा फार सीदा नानक शायर एव कहा एथे शायर दा अर्थे कभी कभी नानक शायर इव कहा कभी ने क्या पर हाँ मैं उस दिन जिद्दन शुरुआत किती सी मैं विंती किती बाबा जी ने तबल वाज भी क्या टाडी भी क्या हुण जिड़ा शायर लफ जिखाए सरदार कपूर सिंग ने गुरु गोबिल नानक सहीव ते लेख लिखे आ वो केंदा असल चिशायर दे अर्थ कवी मत करो कुराण तो पहला जेड़ी अर्भी वर्ती जान दीशे नुकता सुनेओं बड़ा गल कमाल दीजे हुण सारी यसी बाबा मैं कवी अर्थ करांगा कुराण तो पहला हजरत महम्मद सहीव ते कुराण आउन तो पहला जेड़ा अर्बी विच शायर लवज दे अर्थ कीते जान दे सन ओधा अर्थ सी ओपुजी होई आत्मा जिदी राबनल सिद्धी गाल होवे अर्थ कर देया वो उच्ची होँ आत्मा जड़ी अद्रिष्ट राबनल गल्ला करके द्रिष्ट मान लोकान उदास दी होवे एश शब्द असरच एक है मारज केंदे ने मैं शायर ने कभी ने एश शब्द कहया इव कहया